खांसी और बुखार के लिए काबिल कदर नुस्खा पेश कर रहा हूँ। सुहागा बाज़ार में आम मिल जाता है। पंसारियों से इसको तवे पर रख कर बिरियाँ कर लें। इसको बिरियाँ करने के बाद बिल्कुल बारीक कर लें। एक छोटा चमचा ये सुहागा बारीक शुदा और आधा चमचा ग्लिसरीन मेडिकल स्टोर से मिलती है, और इसमें 8 चमचे शहद मिलाकर महफूज कर लें। 2 छोटे चमचे इस लिक्विड के दिन में 3-4 बार लें। जायकेदार चीज़ है और इसके मुआवज़ात देखें। खांसी और बुखार के लिए बेहतरीन नुस्खा है।